सर्वप्रथम मैं माँ सरस्वती का वंदन करता हूँ। यहाँ उपस्थित अन्य आदरणीय श्रोताओं को मेरा प्रणाम। मैं हिंदी दिवस के इस पावन अवसर पर आप सभी के समक्ष एक कविता प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। मैं कविता का प्रसंग बता देता हूँ। मेरी कविता जो है यह द्रौपदी चीरहरण के ऊपर है और मैं अपनी कविता की पंक्तियों के द्वारा आप तक वह बात पहुँचाऊंगा कि कैसे द्रौपदी ने उस सभा में सबको अपमानित किया, कैसे द्रौपदी का चीरहरण रुका और कृष्ण ने कैसे उनकी सहायता की। कविता शुरू करने जा रहा हूँ। एक बार तालियों से मेरा उत्साह वर्धित कर दीजिए। हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, कुल वधू है तुम्हें पुकार रही। दुर्योधन जो व्यवहार किया ये तुम सबको क्या लगा सही। मेरा केश पकड़ कर लाया है करता दुशासन दुर्व्यवहार। आर्यों की सब माताओं ने क्या नहीं दिया कोई संस्कार। मैंने तो दांव नहीं खेला, मैंने तो दांव नहीं खेला चौसर की शाही कीड़ा में। है दोष नहीं जब कहीं मेरा तो क्यों मैं ऐसी पीड़ा में। संपत्ति न मैं किसी राजा की जो हारे मुझको खेल जुआ। संपत्ति न मैं किसी राजा की जो हारे मुझको खेल जुआ। दादा तुम तो नीति प्रिय हो तो तू क्यों यूं लाचार हुआ। जब गंगा सुत कुछ कह न सका कृष्णी ने राजा से पूछा। जब गंगा सुत कुछ कह न सका कृष्णी ने राजा से पूछा। दुर्योधन इतना दृष्ट है तो सम्राट दंड है क्यों छूछा। द्रौपदी ने बारी बारी से प्रश्नों का ढेर लगा डाला। द्रौपदी ने बारी बारी से प्रश्नों का ढेर लगा डाला। धृतराष्ट्र विदुर और द्रोणा के मानो मुंहों पर होता था। आखिर में बरसी पांडव पर, आखिर में बरसी पांडव पर किस बूते पर हो मेरे पिया। कुछ कहो भतारो क्या सूझा मुझको बाजी में लगा दिया। मछली की आंख वेदना था वो कर कर प्या कर लाए हो। मछली की आंख वेदना था वो कर कर प्या कर लाए हो। अर्जुन गांडीव कहाँ गुम है क्यों ऐसे शीश झुकाए हो। माँ कुंती ने मुझे बांट दिया, माँ कुंती ने मुझे बांट दिया। बन गए पति पांचों भाई। दुर्दशा देख मेरी ऐसी तुम सबको लाज नहीं आई। मुझे लगता था बड़भागन, मुझे लगता था बड़भागन हूँ रणवीरों की मैं सबला हूँ। मुझे लगता था बड़भागन हूँ रणवीरों की मैं सबला हूँ। पर अब ऐसा लगता मुझको डरपोकों की मैं अबला हूँ। है गदा कहाँ गांडीव कहाँ, है गदा कहाँ गांडीव कहाँ। क्या जंग लगी तलवारों को। सौ सौ धिक्कार तुम्हें मेरी धिक्कार तेरे हथियारों को। अरे घुंघरू बांधो चूड़ी पहनो, घुंघरू बांधो चूड़ी पहनो। गलियों में नाचो छम छम छम। नहीं बेचारी मुझको समझो नैहर से भाई बुलाए हैं। हुआ पांचों का बल शीश तो क्या, हुआ पांचों का बल शीश तो क्या। मेरे कृष्ण अकेले काफी हैं। जो पता लगा मेरे वीरण को, जो पता लगा मेरे वीरण को। क्षण भर ना देर लगाएंगे नंगे पैरों हिरणागति से मेरे वीर कन्हैया आएंगे। जो पता लगा मेरे वीरण को क्षण भर ना देर लगाएंगे। नंगे पैरों हिरणागति से मेरे वीर कन्हैया आएंगे। नहीं भगनी मैं लाचारों की, नहीं भगनी मैं लाचारों की। मधुसूदन मेरा भाई है। लगता दुशासन दुर्योधन तेरी मौत शीश पर आई है। के होती है भ्रिकुटी वक्र जहां, होती है भ्रिकुटी वक्र जहां। कोहराम वहीं मच जाता है और केशव हथियार उठा ले तो फिर काल भी ना बच पाता है। होती है भ्रिकुटी वक्र जहां कोहराम वहीं मच जाता है। केशव हथियार उठा ले तो फिर काल भी ना बच पाता है। इतना सुन गर्जा दुर्योधन, अब इतनी बेइज्जती कर दी गुस्सा तो आ ही गया। इतना सुन गर्जा दुर्योधन दुशासन देर लगाओ ना। निर्वस्त्र करो पांचाली को जंघा पर मेरी बिठाओ ना। कुछ ना सूझा तब टेर भरी, कुछ ना सूझा तब टेर भरी। बोली सुनिए मेरे गिरधारी अब कोई नहीं अतिरिक्त तेरे प्रभु लाज रखो है लाचार। कान्हा की शान निराली है वो दौड़े दौड़े आते हैं। कान्हा की शान निराली है वो दौड़े दौड़े आते हैं। जब कोई भक्त पुकारे तो वह उसका बल बन जाते हैं। एक सेन नाई के खातिर बस अपनी ठकुरी विसराई थी। मुट्ठी भर तंदुल के बदले 2 लोक सुदामा पाया था। अब की द्रौपदी की बारी थी, अब की द्रौपदी की बारी थी। रो रो कर कृष्ण पुकारी थी। हुए कृष्ण कृपालु कृष्ण पर।
अब की द्रौपदी की बारी थी, रो रो कर कृष्ण पुकारी थी। हुए कृष्ण कृपालु कृष्णी पर, माधव ने करुण पुकार सुनी। जहां देखो साड़ी ही साड़ी, धरती अंबर तक चीर बुनी। अनवरत खींचता रहा चीर, अनवरत खींचता रहा चीर, पर छोर दूसरा पा न सका। चित होकर गिरा दुशासन, साड़ी की थाह न लगा सका। था बहुत अचंभित दुशासन, था बहुत अचंभित दुशासन, ये नारी है या साड़ी है? द्रौपदी में हाड़ मास भी है या सारी नारी साड़ी है? मूर्छित होकर गिरा दुशासन, निर्वस्त्र पांचली कर न सका। मूर्छित होकर गिरा दुशासन, निर्वस्त्र पांचली कर न सका। था सहस्त्र हस्त्र का बलशाली, शर्मिंदा था बस मर न सका। कभी आके सैनी ने नटवर को, कभी आके सैनी ने नटवर को साड़ी का टुकड़ा बांधा था। कभी आके सैनी ने नटवर को साड़ी का टुकड़ा बांधा था। बदले में आज मुरारी ने साड़ी पर साड़ी नाटा था।